सर्दी, प्रदूषण या फिर किसी तरह की दवाइयों के साइड इफेक्ट की वजह से हमें खांसी हो जाती है। इसलिए खांसी के दौरान क्या खाया जाए और किन चीजों से परहेज किया जाए, ये जानना बेहद जरूरी है। दूध। खांसी में दूध का सेवन करना आपके लिए काफी नुकसानदेह हो सकता है। दूध से फेफड़ों और गले में बलगम इकट्ठा हो जाता है, इसलिए बेहतर है कि जब तक खांसी ठीक ना हो जाए दूध से दूर ही रहें। फ्राइड फूड। तला हुआ भुना पदार्थ यानी फ्राइड फूड खाने से खांसी में आपको बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है, इसलिए चिप्स, फ्रेंच फ्राइज और जंक फूड को खांसी में खाने से बचना चाहिए। साइट्रस फ्रूट यानी खट्टे फल। खट्टे फल एसिड से भरपूर होते हैं, इसलिए खांसी के दौरान इन्हें नहीं खाने चाहिए। इसके साथ डॉक्टर से भी सलाह लेनी चाहिए। राशि शर्मा की रिपोर्ट, नवोदय टाइम।